यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। जय हो, जय हो जग में जले जहां भी, नमन पुनीत अनल को। जिस नर में भी बसे हमारा नमन, तेज को बल को। किसी व्रंत पर खिले विपिन में, पर नमस्य है फूल। सुधि खोजते नहीं गुणों का आदि, शक्ति का मूल। जिसके पिता सूर्य थे, माता कुंती सती कुमारी, उसका पलना हुई धार पर बहती हुई पिटारी। सूत वंश में पला, चखा भी नहीं जननी का क्षीर। निकला कर्ण सभी युवकों में, तब भी अद्भुत वीर। रंग भूमि में अर्जुन था, जब समा अनोखा बांधे। बढ़ा भीड़ भीतर से सहसा, कर्ण शरासन साधे। तालियों से क्या रहा गर्भ में फूल अर्जुन। तेरा सुयश अभी क्षण भर में होता है दूर। तूने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूं, चाहे तो कुछ नई कलाएं भी सिखला सकता हूं। आंख खोल कर देख, कर्ण के हाथों का व्यापार, फूले सस्ता सुयश प्राप्त कर उस नर को धिक्कार। सुनो है वीर युवक अनजान, औतस पांडु है अर्जुन की संतान। क्षत्रिय है ये राजपुत्र है, यूं ही नहीं लड़ेगा। जिस तिस से हाथापाई में कैसे कूद पड़ेगा। अर्जुन से लड़ना हो तो मत कहो सभा में मौन। नाम दाम कुछ कहो, बताओ तुम जाति हो कौन। हायरी जाति, जाति जाति रटते जिनकी पूंजी केवल भाषण। मैं क्या जानूं जाति, जाति है ये मेरे भुजदंड। ऊपर सिर पे कनक छत्र, भीतर काले के काले। शर्माते नहीं जगत में ये जाति पूछने वाले। सूत पुत्र हूं मैं लेकिन थे पिता पार्थ के कौन। साहस हो तो बतलाओ, गिलानी में रह जाओ मत मौन। मस्तक ऊंचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, बस अधर्म में शोषण के बल से सुख में पलते हो। अधम जातियों से थर-थर कांपते तुम्हारे प्राण, छल से मांग लिया करते हो अंगूठे का दाम। अरे पूछो मेरी जाति, शक्ति हो तो मेरे भुजबल से। रवि समाज दीपित ललाट से और कवच कुंडल से। पाओ उसे जो झलक रहा है मुझ में, तेज प्रकाश मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा इतिहास। अर्जुन बड़ा वीर क्षत्रिय है, आगे वो आवे। क्षत्रित्व का तेज जरा मुझको भी दिखलावे। अभी छीन उस राजपुत्र के कर से तीर कमान, दूंगा मैं तुम्हें अपनी महाजाति की पहचान। रुठा तुम क्रुद्ध हुए जाते हो, साधारण सी बात उसे भी समझ नहीं पाते हो। राजपुत्र से लड़े बिना होता हो अगर आकाश, अर्जित करना होगा तुम्हें पहले कोई राज। बड़ा पाप है करना इस प्रकार अपमान, उस नर का जो दीप रहा हो सचमुच सूर्य समान। मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों का, वीरों का। धनुष छोड़कर और गोत्र क्या होता है रणवीरों का। पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर शूर। जाति जाति का शोर मचाते केवल कायर क्रूर। किसने देखा नहीं कर्ण जब निकल भीड़ से आया। अनायास आतंक एक संपूर्ण सभा पर छाया। कर्ण भले ही शूद्र पुत्र हो अथवा शपथ चमार, मलिन मगर इसके आगे है सारे राजकुमार। करना क्या अपमान ठीक है इस अनमोल रतन का। मानवता की इस भूति का, धरती के इस धन का। बिना राज्य यदि नहीं वीरता का इसको अधिकार, तो मेरी यह खुली घोषणा सुने सकल संसार। अंग देश का मुकुट कर्ण के मस्तक पर धरता हूं। एक राज्य
इस महावीर के हित अर्पित करता हूं। प्रभु हो शांत। मेरे इस क्षुद्रो प्रहार से क्यों होता उद्भ्रांत? किया कौन सा त्याग अनोखा, दिया राज्य यदि तुझको। अरे धन्य हो जाए प्राण मेरे, तू ग्रहण करे यदि मुझको। हाय वीर बंधु, मुझ पर भी इतना स्नेह। आज से हुए हम एक प्राण दो देह। भरी सभा के बीच आज जो तूने मान दिया है, पहले पहल जीवन में मुझे जो उत्थान दिया है, उरिन बरा होऊंगा उससे चुका कौन सा दाम। कृपा करे दिन मान, मैं आऊं तेरे कोई काम। विनय पूर्ण प्रतिवंदन में जो झुका कर्ण सविशेष, जनता विकल पुकार उठी। जय महाराज अंगेश, जय महाराज अंगेश, जय महाराज अंगेश। हाय की झाड़े पूछ, यही तो रहा काज। सूत पुत्र चलाएगा कैसे कोई राज। झूठे बकबक करते हो, कह रहा था धर्मज्ञ, द्वेष का विश्वन में धरते हो। अरे बड़े वंश से क्या होता है, खोटे हो यदि काम। नर का गुण उज्जवल चरित्र है, नहीं वंश धनधाम। अरे सचमुच हो तो कहा करने, तुम ही कौन हो बोलो। जन्मे थे किस तरह है, ज्ञात हो तो रहस्य खोलो। अपना अवगुण नहीं देखता, अजब जगत का हाल। निज आंखों से नहीं सूझता, सच है अपना भाल। छी, ये क्या है? तुम लोगों में बची नाम को भी क्या ये हया है? चलो चले घर को, देखो होने को आई शाम। थके होंगे तुम सब, चाहिए तुम्हें आराम। अजिन, दर्भ, पलाश, कमंडलू, एक ओर तप के साधन, एक ओर हैं टंगे धनुष, तुणीर, तीर, बरछे भीषण। चमक रहा तृणकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली। लौह दंड पर जड़ित पड़ा हो मानो अर्ध अंशुमाली। श्रद्धा बढ़ती अजिन दर्भ पर परशु देख मन डरता है। युद्ध शिविर या तपोभूमि ये समझ नहीं कुछ पड़ता है। हवन कुंड जिसका ये, उसके ही क्या है ये धनुष कुठार। जिस मुनि की ये स्त्रुआ, उसी की कैसे हो सकती तलवार। आई है वीरता तपोवन में क्या पुण्य कमाने को, या सन्यास साधना में है दैहिक शक्ति जगाने को। मन ने तन का सिद्ध यंत्र अथवा शस्त्रों में पाया है, या कि वीर कोई योगी से युक्ति सीखने आया है। परशु और तप ये दोनों वीरों के ही होते श्रृंगार। क्लीव ना तो तप ही करता है, ना तो उठा सकता तलवार। तप से मनुज दिव्य बनता है, षड विकार से लड़ता है। तन की समर भूमि में लेकिन काम खड़ग ही करता है। किंतु कौन नर तपोनिष्ठ है यह धनुष धरने वाला। एक साथ यज्ञ अग्नि और 80 की पूजा करने वाला। कहता है इतिहास जगत में हुआ एक ही नर ऐसा। रण में कुटिल काल सम क्रोधी, तप में महासूर्य जैसा। ओ वत्स, पुष्टिकर भोग यदि न तू खाएगा, मेरी शिक्षण की कठोरता को कैसे सह पाएगा। अनुगामी बना यदि तू खान पान में भी मेरा, सूख जाएगा लहू, बचेगा हड्डी भर ढांचा तेरा। जरा सोच कितनी कठोरता से मैं तुझे चलाता हूं, और नहीं तो एक पाव दिन में रक्त में तेरा जलाता हूं। इसकी पूर्ति कहां से होगी? अगर बना तू सन्यासी, इस तरह तो चबा जाएगी तुझे भूख सत्यानाशी। पत्थर से हो मांसपेशियां, लोहे से हो भुजदंड अभय। नस नस में हो लहर आग की, तभी पाती जवानी जय। विप्र हुआ तो क्या अभी से तू रखेगा रोग खाने पर। कर लेना घनघोर तपस्या वै चतुर्थ के आने पर। ब्राह्मण का है धर्म त्याग, क्या बालक भी त्यागी हो। जन्म साथ सिलोक्षण रीति के क्या वे अनुरागी हो।
कैसी विचित्र रचना है ये पूरे समाज की। ज्ञान गिरा ब्राह्मण घर, मोती बरसा वैश्य वश में, खड़ग गिरा क्षत्रिय कर में। खड़ग बड़ा उद्धत होता है, उद्धत होते हैं राजे, इसलिए वे सदा करते रहते हैं रण के बाजे। और करे ज्ञानी ब्राह्मण भी क्या, असी विहीन मन डरता है। राजा देता मान, भूप का वो आदर करता है। सुनता कौन यहाँ ब्राह्मण की, करते सब अपने मन की। डुबो रही शून्यत में भूखो भूपो की लिप्सा रण की। और रण इसलिए नहीं कि जग से दुख दैन्य भगाने को, पर शोषक पदभ्रांत मनुष्य को नहीं धर्म पर लाने को। रण केवल इसलिए कि राजाएं और अधिक सुखी हो और अधिक मानी हो, बड़े राज्य की सीमाएं वे और अधिक अभिमानी हो। रण केवल इसलिए कि सत्ता बढ़े, नहीं पत्ता डोले। भूपों के विपरीत यहां कोई कुछ न बोले। जो जो मिलती जाती विजय, अहम निपत्ति का बढ़ता जाता। इस तरह वो सारे समाज के ऊपर चढ़ता जाता। अब तो जो कुछ भी है बस राजा का बल है। ब्राह्मण तो खड़ा बस हाथ में लिए शंख और गंगा जल है। कहां तेज ब्राह्मण में कि वो अविवेकी राजा को रोक सके। धरे कुपत पांव जहां धरती पर, तत्क्षण उसको रोक सके। नहीं सुनता कोई यहां ब्राह्मण की। यहां तो राजा रोज ब्राह्मण को अपमानित करवाता है। नहीं सुनता कोई तपस्वी की, नहीं सुनता कोई पंडित की। जय करती रहती रात दिन यहां जय राजा यशस्वी की। चारों ओर लोभ की ज्वाला, चारों ओर भोग की जय। पाप भार से दबी धसी जा रही धरा पल पल निश्चय। रोक टोक से नहीं रुकेगा, नृप समाज अविचारी है। ग्रीवाहर निष्ठुर कुठार का ये मदान अधिकारी है। इसलिए कहता हूं, अरे ज्ञानियों खड़ग धरो। हर न सका जिसको कोई भी, इस भू का त्रास तुम हरो। नित कहा करते हैं गुरुवर, खड़ग महाभयकारी है। इसे उठाने का जग में हर एक नहीं अधिकारी है। वही उठा सकता है इसको जो कठोर हो कोमल भी, जिसमें हो वीरता और तपस्या का बल भी। वीर वही है जो जब भी खड़ग उठाता है, मानवता के महागुणों की सत्ता भूल न पाता है। समित रख सके जो खड़ग को, पास उसी को आने दो। विप्र जाति के सिवाय तलवार किसी को मत उठाने दो। मैं शंकित था कि ब्रह्मवीरता मेरे साथ मरेगी क्या। परशुराम की याद विप्र की जाति न जुगा धरेगी क्या। परंतु पाकर तुमको इस वन में, मन हुआ मेरा अति शीतल। तुम अवश्य ढोओगे जो है मुझ में तेज अनल। जियो जियो ब्राह्मण कुमार, तुम अक्षय कीर्ति कमाओगे। तुम फिर से एक बार इस धरती को निक्षत्रिय कर जाओगे। तुम ब्राह्मण कुमार हो, कवच और कुंडलधारी, तब कर सकते हो माता पिता और किसके इतने भारी। हाय ब्राह्मण कुमार सुन प्राण कांपने लगते हैं। मन उठता धिक्कार, हृदय में भाव गिलानी के जगते हैं। गुरु का प्रेम क्या कभी किसी को ऐसे भी खला होगा, और शिष्य ने क्या कभी किसी गुरु को इस तरह छला होगा। इसमें मेरा क्या दोष, मैं क्या करता। पी सारा अपमान द्रोण का मैं कैसे पैरों पड़ता, और पांव पड़ने से भी क्या गुण ज्ञान सिखलाते वे, एक लब सा नहीं क्या अंगूठा कटवाते वे। हाय कर्ण तू क्यों जन्मा, जन्मा तो क्यों वीर हुआ। कवच कुंडल भूषित भी तेरा अधम शरीर हुआ। धस जाए वो देश अतल में, गुण की जहां नहीं पहचान। जाति गोत्र के बल पे आदर पाते जहां सुजान। नहीं पूछता कोई तुम व्रत वीर या दानी हो, सभी पूछते मात्र यही तुम किस कुल के अभिमानी हो। मनुष्य क्या करे, जन्म लेना तो उसके हाथ नहीं, चुनना कुल और जाति अपने बस की तो है बात नहीं। गुरु को लिए कर्ण चिंतन में था, जब मग्न अचल बैठा, तभी एक विषकीट कहीं से आसन के नीचे बैठा। वज्रदंड वह लगा कर्ण के उर को कुतुर कुतुर खाने।
और बनाकर छिद्र मांस में मंद मंद भीतर जाने। कर्ण विकल हो उठा, दुष्ट भौरे पर हाथ धरे कैसे, बिना हिलाए अंग कीट को किसी तरह पकड़े कैसे। पर भीतर उस धसे कीट तक हाथ नहीं जा सकता था, बिना उठाए पांव शत्रु को कर्ण नहीं पा सकता था। किंतु पांव के हिलते ही गुरुवर की नींद उचट जाती। सहम गई ये सोच कर्ण की भक्तिपूर्ण विहल छाती। सोचा उसने अतः कीट ये पिए रक्त पीने दूंगा, गुरु की कच्ची नींद तोड़ने का पर पाप नहीं लूंगा। बैठा रहा अचल आसन से कर्ण बहुत मन को मारे, आह निकाले बिना शिलासी सहनशीलता को धारे। किंतु लहू की गर्मधार जो सहसा आन लगी तन में, परशुराम जग पड़े रक्त को देख हुए विस्मित मन में। शिव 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 शिव, ये तूने की मूर्खता बड़ी। कहता रहा अचल, न जाने कब सी ऐसी वेदना कड़ी। नहीं अधिक पीड़ा मुझको महाराज, क्या कर सकता है ये छोटा कीड़ा मुझको। मैंने सोचा हिला डुला तो व्यर्थ आप जग जाएंगे, क्षण भर को विश्राम मिला है नाहक उसे गवाएंगे। निश्चल बैठा रहा सोच ये कीट स्वयं उड़ जाएगा, ये छोटा सा जीव मुझे कितनी पीड़ा पहुंचाएगा। पर ये तो धंसता ही गया, मुझे हैरान किया। लज्जित हूं, ये सब कुछ स्वयं आपने देख लिया। कौन छली है तू? ब्राह्मण है या किसी अभिजन का पुत्र बलि है तू? सहनशीलता को अपनाकर ब्राह्मण कभी न जीता है, किसी लक्ष्य के खातिर कभी नहीं वो अपमान हलाहल पीता है। सह सकता जो कठिन वेदना, पी सकता अपमान वही, बुद्धि चलाती जिसे तेज का कर सकता बलिदान वही। तो वैश्य क्षत्रिय है पापी, बताना तो दंड पाएगा। परशुराम के भयानक क्रोध से अभी भस्म हो जाएगा। क्षमा क्षमा करे दयामय क्षमा। सूत पुत्र मैं शूद्र कर्ण हूं, करुणा का अभिलाषी हूं। जो भी हूं पर देव आपका अनुचरण तेवासी। छली नहीं मैं आए, किंतु छल का ही तो ये काम हुआ। आया था विद्या संचय को, किंतु व्यर्थ ही बदनाम हुआ। बड़ा लोभ था बनूं शिष्य में, कार्ते वीर के जेता का। तपोदीप शूरमा विश्व के नूतन धर्म पढ़ने का। पर शंका थी मुझे, सत का पता पा जाएंगे महाराज मुझ सूत पुत्र को कुछ भी नहीं सिखाएंगे। बता सका नहीं इसी से प्रभो, जाति अपनी छोटी, करे देव विश्वास मेरा। भावना नहीं थी और कोई खोटी, पर हाय इतने से भी लज्जा में गड़ा सा जाता। मारे बिना हृदय में अपने आप मरा सा जाता। करे देव बस सम्मुख है नस्तक मत मेरा। बस एक कसक रह गई, नहीं पूरे जीवन का व्रत मेरा। गुरु के शाप से जलकर भस्म भी हो जाऊंगा, पर मदान अर्जुन का मस्तक देव कहां मैं पाऊंगा। हाय कर्ण, तू प्रतिभट अर्जुन का नामी है? निश्चल सखा धृतराष्ट्र का विश्व विजय का कामी है? अब समझा क्यों तू ऐसे रात दिन श्रम करता था। शब्द शब्द को मेरे क्यों अपने मन में यूं सीपी सा भरता था। सिखलाए मैंने अनगिनत शिष्य, द्रोण को भी कुछ कर्तव्य सिखलाया है, पर तुझ जैसा जिज्ञासु मैंने आज तक नहीं पाया है। तूने जीत लिया था मुझको अपने निज पवित्रता के बल से। पर हाय क्या था पता मुझको, लूटने आया है कोई अपने छल से। किसी और पर नहीं ऐसा स्नेह किया जैसा मैं तुझ पे करता था। सोने पर भी
धनुर्वेद का ज्ञान कान में बढ़ता था। सूर्यवंश में मिला तुझको ये सूर्य सा प्रबल तेज कैसे तुझको? किसने कहां से ला कर दिए ये कवच और कुंडल तुझको? निज सारक सुत सारक हा जिसे कठोर हो कैसे मारूं मैं? अपने हृदय की धधकती ज्वाला को कैसे कहाँ उतारूं मैं? यह था जिसको आंखों का पानी, करना होगा ग्रहण उसी को आज। अनल है गुर ज्ञानी, बरसाइए आंखों से अनल, सिर पर उसे संभालूंगा। दंड भोग जलकर मुनि सत्तम, छल का पाप छुड़ा लूंगा। कर्ण, तू भेद नहीं मुझको ऐसे। तुझे क्या पता सता रहा समंजस मुझको कैसे, पर तूने छल किया है पापी, इसका दंड तू अवश्य पाएगा। परशुराम का भयानक क्रोध कभी निष्फल न जाएगा। मान लिया था पुत्र, इसलिए प्राण दान तो देता हूं, पर अपने विद्या का अंतिम चरम तेज हर लेता हूं। सिखलाया था ब्रह्मास्त्र, वो तेरे काम नहीं आएगा। है ये परशुराम का श्राप, समय पर तू उसे भूल जाएगा। कुरवर, शाप दिया अत्यंत निदारू, जीवन क्यों नहीं लिया है? बरसों की साधना साथ प्राण क्यों नहीं लेते? अब किस सुख के लिए मुझे धरती पर जीने देते हैं? कर्ण, ये श्राप अटल है, इसे सहन करो। मैंने जो कुछ भी कहा उसे सिर पर ले सादर वहन करो। इस महेंद्रगिरी पर तुमने कुछ थोड़ा नहीं कमाया है। मेरा संचित निखिल ज्ञान तूने मुझसे ही पाया है। रहा नहीं एक ब्रह्मास्त्र, उससे क्या आता जाता है? एक शस्त्र बल से कोई वीर सब दिन नहीं कहलाता है। कर्ण, तुम तो स्वयं दैत्य पौरुष हो, कवच और कुंडलधारी। इसके रहते तुम्हें जीत पाए कौन इतना सुबद भारी? खैर, ये लो वर वत्स कि तुम विश्व में महान कहलाओगे। तुम भारत का इतिहास अपने कीर्ति से और धवल कर जाओगे। अब लो विदा वत्स, कड़ा करो कुछ अपने मन को। रहने नहीं देते हम इस महेंद्रगिरी पर किसी अभिशप्त जन को। हाय, छीनना पड़ा मुझको मेरा ही दिया हुआ धन। सोच सोच विकल हो रहा, न जाने क्यों मेरा मन। पर व्रत का निर्वाह कुछ ऐसे ही करना पड़ता है। इस कर से जो दिया उसे इस कर से हर लेना होता है। कर्ण, अब कृपा कर तुम मुझे निसंग करो। देखो मत यूं सजल दृष्टि से, व्रत मेरा मत भंग करो। जाओ कर्ण, जाओ। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस। पावक में कनक सदृश तप कर, वीरत्व लिए कुछ और प्रखर। नस नस में तेज प्रवाह लिए, कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। शूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम। सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को। दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को। भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए।
दो न्याय अगर तो आधा दो, पर उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम। रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे। दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। उल्टे हरि को बांधने चला, जो था साध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले। जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। ये देख गगन मुझमेल है, ये देख पवन मुझमेल है। मुझ में विलीन झनकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल। अमृतत्व फूलता है मुझ में, सहार झूलता है मुझ में। उद्यांचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल। बुझ परिधि बंध को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे। दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निखर, सब है मेरे मुख के अंदर। दृग हो तो दृश्य खांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव जक्षर अक्षर, नश्वर मनुष्य सुरजाति अमर। शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद्र, शतकोटि सरित सिर सिंधु मंद्र। शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शतकोटि जिष्णु जलपति धनेश। शतकोटि रुद्र शतकोटि काल, शतकोटि दंडधर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साध इन्हें, हाँ हाँ दुर्योधन बांध इन्हें। भूलो कतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। ये देख जगत का आधी सृजन, ये देख महाभारत कारण। मृतकों से पटी हुई बू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल चाल देख, पद के नीचे पाताल देख। मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं और लौट मुझी में आते हैं। जिह्वा से करती ज्वाल सघन, सांसों से पाता जन्म पवन। पड़ जाती मेरी दृष्टि जिगर, हंसने लगती है सृष्टि उधर। मैं जब भी मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तो आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, पहले तो बांध अनंत गगन। सूने को साध न सकता है, वो मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना। तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय आके मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निखर, बरसेगी भू पर वणी प्रखर। फण शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विश्व बाण बूंद से छूटेंगे। वायश श्रृगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे। आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। कर्ण हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। यह भी कौरव को भारी है, मती गई मूढ़ की मारी है। दुर्योधन को भोदू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्षण विषण बिललाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ
एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, साम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग ना उसका छोड़ेगा, वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या घटने घटन कराल, तू प्रता कुक्षी का प्रथम लाल, बंसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। शर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। मां का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग भी मेरे, है जहां 5 भ्राता तेरे। बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, सब मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजरण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। बड़ी ये माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूं गिलानी व्यथा। जब ध्यान जन का धरता हूं, उन मन ये सोचा करता हूं, कैसी होगी वो मां कराल। निज तन से जो शिशु निकाल, धाराओं में धराती है अथवा जीवित दफनाती है। हे कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर ना अधिक कुछ भी कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस मां ने किया मेरा जनन। वो नारी नहीं कुलपारी थी, सरपनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती पटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। ये देख रही थी दृश्य प्रथा, मां की ममता पर हुई वृथा। छिप कर भी सुधि ले न सकी, छाया अंचल का दे न सकी। हे कृष्ण, जरा ये भी सुनिए, सच है झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेपा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नेपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर से टूट चुका था मन। आ गया अचानक दुर्योधन, निश्चल पवित्र अनुराग लिए मेरा समस्त सौभाग्य। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया। कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वो दुर्योधन, वो भिन्न नहीं माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है ऋणी कण का रोम रोम। ये सत्य जानते सूर सोम, ये तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, हे केशव, मैं उसे न छोड़ूंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वो यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, ये कर्ण बड़ा पापी निकला। सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा क्रूराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझे नहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। साम्राज्य चाहता मैं कब हूं, क्रूराज चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको अब तक ना पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। अच्छा,
अब चला प्रणाम आर उस सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। वीर शतभार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान। वीर जो किसी प्रतिज्ञा पर आकर अड़ता है, सचमुच उसके लिए उसे सब कुछ देना पड़ता है। प्रण करना है सहज, कठिन है लेकिन उसे निभाना। सबसे बड़ी जांच है व्रत का अंतिम मूल्य चुकाना। अंतिम मूल्य न दिया अगर तो और मूल्य देना क्या। करने लगे मोह प्राणों का तो फिर प्रण लेना क्या। वीर कर्ण विक्रमी दान का अति अमोघ व्रतधारी, पाल रहा था बहुत काल से एक पुण्य प्रण भारी। रवि पूजन के समय सामने जो याचक आता था, मुंह मांगा वो दान कर्ण से अनायास पाता था। भिक्षां देहि भिक्षां देहि भिक्षां देहि। सामने आओ, मैं प्रस्तुत हो चुका। स्वस्थ हो तो निज आदेश सुनाओ, अपनी पीड़ा कहो। ये कर्ण सबका विनीत अनुचर है, ये विपन का सखा तुम्हारी सेवा में तत्पर है। मांगो दान, अन्न या वसन, धाम या धंधु, अपना छोटा राज्य या कि क्षणिक शूद्र जीवन दो। मेघ भले लौटे उदास हो किसी रोज सागर से, याचक फिर सकता निराश नहीं कभी कर्ण के घर से। जय हो महाराज, हमने भी सुनी सुकीर्ति है कहानी। नहीं आज कोई त्रिलोक में कहीं आप सा दानी। फिरते नहीं एक बार जो कुछ मुख से कहते हैं, प्रण पालन के लिए आप जहु भांति कष्ट सहते हैं। आश्वासन से हो अभी सुख विपिन पाता है, कर वचन सर्वत्र कार्यवाचक माना जाता है। लोग दिव्य शत प्रमाण निष्ठा के बतलाते हैं, शिव दधीच प्रहलाद कोटि में आप गिने जाते हैं। सबका है विश्वास मृत्यु से आप न डर सकते हैं, हंसकर प्रण के लिए प्राण निछावर कर सकते हैं। यदि ऐसा है तो महाराज मनुजलोक निश्चय ही आदर पाएगा। स्वर्ग किसी दिन भीख मांगने मिट्टी पर आएगा। किंतु भाग्य है बली, कौन किससे कितना पाता है, ये लेखा तो नर के ललाट पे देखा जाता है। शूद्रपात हो मगन कूप में उतना ही जल लेता है, उससे ज्यादा तो वारी सागर भी उसको नहीं देता है। अतः महाराज व्यर्थ है देख बड़ों को बड़े वस्तु की आशा। किस्मत भी चाहिए नहीं केवल झूठी अभिलाषा। वृथा आप भाग्य से डरे जाते हैं, जो सम्मुख खड़ा है उसे पहचान नहीं पाते हैं। विधि ने क्या लिखा था भाग्य में खूब जानता हूं, पर बाहों को भाग्य से बली मानता हूं। महाराज उधम से विधि का अंग उलट जाता है, किस्मत का पाशा पौरुष से हार पलट जाता है। और उच्च अभिलाषाएं ही तो मनुष्य मात्र का बल है, जगह जगह कर हमें रखती यही नित चंचल है। मैं ही डोलती और डोलता नभ में देव निलय भी, कभी कभी डोलता समर में किंचित वीर हृदय भी। डोले मूल अचल पर्वत का, डोले ध्रुव तारा, सब डोले पर डोल नहीं सकता वचन हमारा। धन्य धन्य राधे दान के अमोघ व्रतधारी। ऐसा है औदार्य तभी तो कहता प्रति याचक है। महाराज का वचन सर्वत्र क्रियावाचक है। मैं तो सब कुछ पा गया सुन के वचन आपके मुख से। अब तो मैं बिना कुछ लिए भी जा सकता हूं सुख से, क्योंकि मांगना है जो वो कहने से डरता हूं, और साथ ही एक दुविधा का अनुभव भी करता हूं। कहीं आप
दे न सके जो कुछ मैं मांगूंगा। मैं तो किसी विधि अपनी अभिलाषा त्यागूंगा, लेकिन आपकी कीर्ति चांदनी फीकी ही रह जाएगी। निष्कलंक वधू फिर कहां दूसरा वसुधा पाएगी। हे सुकर्म, क्या संकट में डालना मर से नर को, प्राण से डिगा क्या उत्तर दूंगा मैं जग भर को। सबको सेंगे मुझको, मैंने प्रणमयी का लूटा, मेरे ही कारण अभंग भंग प्रण महाराज का टूटा। अतः महाराज आज्ञा दें, मैं खुशी से वापस जाता हूं। आपको अद्भुत पाता हूं। सुर है या कि यक्ष अथवा हरि के मायाचार, समझ नहीं पाता आप नर हैं या योनीतर। भला कौन सी वस्तु आप मुझ नश्वर से मांगेंगे जिसे नहीं पाकर निराश हो अभिलाषा त्यागेंगे। गो धरती धन धाम वस्तु जितनी चाहे दिलवा दूं, इच्छा हो तो शीश काट कर पद पर अभी चढ़ा दूं। धन की लेकर भीख नहीं, मैं घर भरने को आया हूं, और ना ही नृप को अपना सेवक करने को आया हूं। ये सब मुझको नहीं चाहिए। देव धर्म को बल दे, देना हो तो कृपा कर मुझको कवच और कुंडल दे। समझा, ये और कोई नहीं स्वयं सुरपति है। देने को आए प्रसन्न, तप में नहीं प्रगति है। धन हमारा सुयश आपको खींच मही पर लाया, स्वर्ग आज भीख मांगने सच मिट्टी पर आया। क्षमा करे, इस रहस्य को तुरंत ना जान सका मैं। छिप कर आए इसलिए नहीं पहचान सका मैं। दीन विप्र की समझ कहां धन धाम धुरा लेने को, था ही क्या अन्यथा मेरे पास सुरपति को देने को। अतः आपने जो मांगा दान मैं वही दूंगा। शिवी दधीची की पंक्ति छोड़कर जग में ऐश न लूंगा। पर कहता हूं बना निस्त्राण छोड़ते हैं क्यों, कवच कुंडल लेकर प्राण छोड़ते हैं क्यों। शायद इसलिए कि अर्जुन जिए आप सुख लूटे, व्यर्थ न उसके सर अमोघ मुझ पर टकरा कर टूटे। उधर भली भांति कृष्ण पार्थ की करे रखवाली, और इधर लड़ू में लिए दे कवच से खाली। देवराज, जिसे हम जीत नहीं सकते बाहु के बल से, क्या है उचित हम उसे मारे न्याय छोड़ के छल से। हार जीत क्या चीज, वीरता की पहचान समर है, और सच्चाई पर हार कर भी नहीं हारता नर है। और यदि पार्थ बिना लड़े ही जय के लिए विकल हैं, तो कहता हूं इसके लिए भी एक उपाय सरल है। उनसे कहो मोम की मेरी एक मूर्ति बनवाए, और उसे काट के जगत में कर्ण जयी कहलाए। जीत नहीं सकता वो मुझे किसी विधि राह में, कर्ण विजय की आस तड़प के रह जाएगी उसके मन में। जीते सदा सवर वीरों ने बाहु के बल से, मुझे छोड़ रक्षित जन्मा था कौन कवच कुंडल से। मैं ही था अपवाद, तो आज ये विभेद भी हटता हूं। कवच कुंडल छोड़कर अपना शरीर सबके समान करता हूं। अच्छा हुआ आप मुझे समतल पर लाने आए, हर तनुत्र दैवीय मनुज समान बनाने आए। अब नहीं जगत कहेगा कि कर्ण के पास ईश्वरी भी बल था। वो जीता इसलिए क्योंकि उसके पास कवच कुंडल था। भुज को छोड़ नहीं था सहारा मुझे किसी संबल का, पर बहुत भरोसा था मुझे इस कवच कुंडल का। पर आज इससे भी संबंध दूर किए लेता हूं। देवराज लीजिए, मैं खुशी से महादान देता हूं। पर एक विनय है, जब आप लौटे अमर भुवन को, यह सूचना दे दे सत के हित में चतुरानन को।
उद्वेलित जिनके निमित्त पृथ्वी तल का जन है। कुरुक्षेत्र में शुरू भी नहीं हुआ अभी वो रण, पर दो वीरों ने आपस में कर लिया निपटारा। हुए जय राधे और अर्जुन। इस रण में मैं हारा। अब क्या बात कहूं मैं, करके ऐसा पाप मुख भी कैसे किंतु रहूं मैं। सत्य ही तूने पहचाना, मैं ही सुरपति हूं, पर सुरत्व छोड़ निवेदित करता तुझे प्रणति हूं। देख लिया है आज जो देखा न था अब तक भूपर, आज तुला पर भी है मही नीचे और स्वर्ग है ऊपर। क्या कह करूं प्रबोध, जीभ कांपती, प्राण हिलते हैं। मांगू क्षमादान, ऐसे तो शब्द नहीं मिलते हैं। जानता न था ये छल इतना सहारक होगा। दान कवच कुंडल का हृदय विदारक होगा। तेरे महातेज में मलिन हुआ जाता हूं कर्ण। सत्य है मैं खुद को बहुत बड़ा शूद्र पाता हूं। तू दानी, मैं कुटिल प्रवंचक। तू पवित्र, मैं पापी। तू देकर भी सुखी, मैं लेकर भी परितापी। तू पहुंचा है कर्ण जहां देवत्य न जा सकता है। ऐसे महान पद को कोई मानव ही पा सकता है। अब और देख ना सकता कर्ण, मैं ये रूप तेरा काट रहा है मुझको। पाप भयानक मेरा, अतः कृपा कर तुरंत मुझे यहां से जाने दे। अपने दुर्धर्ष तेज से प्राण मुझे पाने दे। जाने से पहले एक उपकार और कर तू। मांग ले मुझ निष्ठुर से भी सोच कर कोई वर तू। धन्य हुआ आज मैं सभी कुछ देकर। देवराज, क्या होगा अब नया वरदान लेकर? बस आशीष दीजिए, धर्म में मेरा भाव अचल हो। वही छत्र हो, वही मुकुट हो, वही कवच कुंडल हो। धर्म धर्म तुझे छोड़ेगा तो निज रक्षा के लिए फिर नया संबंध कहां जोड़ेगा। और तू धर्म को छोड़ेगा पुत्र, किस भय से? अभी अभी रखा उसको ऊपर जब इतना विजय से। तू मांगे कुछ ना, किंतु मुझे अवश्य देना है। अपने मन के कठिन बोझ को थोड़ा हल्का कर लेना है। ले अमोघ, ये अस्त्र काल को भी ये खा सकता है। इसका कोई वार विफल न जा सकता है। एक बार ही सही, पर तू कार्य से ले पाएगा। फिर ये तुरंत लौट के मेरे पास चला आएगा। अतः मत चलाना ऐसे जब कभी वृथा चंचल हो। कार्य लेना इसका तभी जब तेरे पास न कोई दूसरा बल हो। दानवीर कर्ण, जय हो। ये गुणगान सभी जन गाएं। देव और नर दोनों ही तेरा चरित्र अपनाएं। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का। निर्दिष्ट लग्न धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियति की सारी। कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। हे राम, नहीं क्या यह संयोग हटेगा? सचमुच ही कुंती का हृदय फटेगा। एक ही गोद के लाल, कोख के भाई,
सत्य ही लड़ेंगे, दो और हो लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका ऊर फटे, फटूंगी मैं ही। जिसकी भी गर्दन कटे, कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण या पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे मुझे छोड़ किस पर अंगारे। भगवान सुनेगा कौन कथा या मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन यह मेरी। हे राम, निरावृत किए बिना वृणा को, है कौन जो हरेगा मेरी पीड़ा को। गांधारी महिमामय भीष्म गुर्जन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे यदि कहूं करेंगे क्या वे, मेरी मणि मेरे हाथ धरेंगे क्या वे। यदि कहूं युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गल कर रह जाएगा वो भावुक ज्ञानी। तो चलूं कर्ण से ही मिल बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। कर्ण, पद पर अंतर का भक्ति भाव धरता हूं, राधा का सुत मैं देवी नमन करता हूं। हैं आप कौन, यहां किस लिए आई हैं, मेरे निमित्त आदेश कौन सा लाई हैं। सूना औघट घाट महाभयकारी है, उस पर भी प्रभया आप अकेली नारी है। कहिए देवी मैं क्या काम करूं, क्या भक्ति भेंट चरणों में आंग धरूं। रे कर्ण, बेद मत मुझे निदारुण शर से। राधा का तू सूत नहीं, तनय मेरा है। जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। सूत का तू पुत्र नहीं, राजवंशी है। अर्जुन समान ही कुरुकुल का अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, उसी तरह था तू प्रथम कुछ में आया। पा तुझे धन्य हुई थी गोद यह मेरी, मैं ही अभागनी प्रथा जननी हूं तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय ही पाया था। अतएव हाय अपने दूध मुहे तने से, भागना पड़ा मुझको समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबला होती है सचमुच यशिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुख को, सिर उठा न पा सकती पतिता निज सुख को। उस पर भी भाल अब बहुत काल बचपन का, सूझा न शोध कुछ और पतन का। मंजूसा में धर तुझको वज्र कर मन को, धारा में हई छोड़ हृदय के धन को। संयोग सुत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामय पर मुझे तनिक न कसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अग्रजा मानकर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूं, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूं। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर जो प्रलय घिरेगा, उसमें ना हो पांडव के विरुद्ध लड़ तू। मत मार उन्हें या उनके हाथों मर तू। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और मुख मुझसे न रहा जाएगा। छिपकर जो थी कुरेदिती अब तक मन को, बतला दूंगी वह व्यथा समग्र भुवन को। बाजी तो मैं हार चुकी कब को ही, लेकिन विरंची निकला कितना निर्मोही। तुझ तक ना आज तक दिया कभी भी आने, यह गोपन जन्म रहस्य बतलाने। पुत्र सोचना अन्यथा कुछ मन में,
यह भी होता है कभी कभी जीवन में, आ दौड़ वत्स गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। नहीं यह किसी भी छल का आयोजन है, रे पुत्र सत्य ही किया मैंने कथन है। विश्वास ना हो तो शपथ कौन मैं खाऊं, किसको प्रमाण के लिए यहाँ बुलवाऊं। वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में देवता दिखते जो कनकाव वसन में, जिनके प्रताप की किरण अजय अद्भुत है, तो उन्हीं अंशुधर का प्रकाशमय सुत है। तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से? तुम्हें गण से क्या काम? सूत है वो तो, माता के तन का मल है, अपूत है वो तो। तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं जाति गोत्र से हीन दिन खोटा हूं, सारथी पुत्र हूं, मनुज बहुत छोटा हूं। ठकुरानी तुम मुझे लेकर क्या करोगी? मल को पवित्र गोद में कहां धरोगी? है कथा जन्म की ज्ञात ना बात पढ़ाओ, मत छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। मैं खूब जानता हूं किसने मुझे जना था और किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। अर्जुन की जननी मुझे ना कोई दुख है, ज्यों त्यों ढूंढ लिया मैंने भी निज सुख है। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया था कंगाल कहलाया दानी। दे दिया जो भी मोल जीवन ने मांगा, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। है वृथा यत्न देवी मुझे पाने का, मैं वंश में फिर नहीं वापस जाने का। दीपिता सारी आयु कुलहीन कहा कर, अब क्या पाऊंगा आज उसे अपना कर। जाने सहसा तुम सब ने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक ना स्नेह से कभी किसी ने हेरा, किंतु सौभाग्य जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब जानता हूं ये प्रीति क्या है, असमय में जन्मी हुई ये नीति क्या है। बिछड़े वियुक्त कुलजन से फोड़ने आई हो मुझे दुर्योधन से, पर यह होगा नहीं देवी तुम चाहो, जैसा भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। कृष्ण भले ही छोड़ दे कभी अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरपति का मेरे रोम रोम पे ऋण है, आसान नहीं होना उससे कभी उऋण है। छल किया तो जग में क्या यश लूंगा, प्राण ही नहीं तो मैं उसे क्या दूंगा। मैं हो चुका धर्म के ऊपर निछावर हूं, मैं चढ़ा हुआ नवैद्य देवता पर हूं। अर्पित प्रसून के लिए यूं न ललचाओ, जाओ देवी पूजा की बेदी पर मत हाथ बढ़ाओ। नहीं पुत्र नहीं, आई ना मैं बेदी पर का फूल उठाने, पर के प्रसून को नहीं नहीं पर धन को थी खोज रही मैं तो अपने ही तन को। पर मैं समझ गई वह न मुझको मिलेगा, बिछुड़ी डाली पर कुसुम नान खिलेगा। तब जाती हूं क्या और सकूंगी कर मैं, भला आगे क्या दूंगी उत्तर में। जो दोष किया जीवन भर दारूण रहकर, मेटूंगी क्षण में बात भला क्या कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापनी हूं मैं, मानवी रूप में विकट सापनी हूं मैं। मुझसे प्रचंड अघमई कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुझसे, मेरा मन पाता रहा वही है मुझसे। यशोर जगत को तो चलती आई हूं, पर सदा हृदय तल में जलती आई हूं। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल की लाई थी। था एक भरोसा यही कि तू दानी है, अपनी अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वत्स तेरी यह कीर्ति निराली, लौटता न कोई द्वार से खाली। पर मैं अभागिनी ही अंचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख न पाकर। तब भी तू जीता रहे न यह प्यस जाने,
किसी दिन संसार तुझे पुत्र पहचाने, आप क्षण भर तुझे अंक में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं। धन हुआ आज बिछुड़ी गोदी पाकर, पर हाय सुवत्व मेरा समय पर न लाई। हे देवी, सचमुच तुम बहुत देर से आई, अतएव न्यास अंचल का ले न सकूंगा, पर रिक्त तुम्हें जाने भी न दे सकूंगा। कि पूर्ण सभी की सभी तरह अभिलाषा, अब जाने दूं लेकर तुम्हें कैसे निराशा। पर पांव पड़ता हूं जननी, हट त्यागो, बनकर कठोर मुझको मुझसे मत मांगो। मैं एक कण अतएव मांगता हूं, बदले में तुमको 4 कण देता हूं। पर छोड़ूंगा नहीं कभी अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे अपने पुरातन प्रण को। पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ, हर्षित हृदय सोचिए मन में, पालूंगा जो कुछ भी कहा उसे मैं रण में। रे हठी, दिया क्या तूने? निज को लेकर ले लिया नहीं क्या तूने? बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया पर वाम ही वाम का विधाता। पाकर न एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। 6-4 को भूलो माता, निश्चय ये मान मोद में फूलो। जीते जो भी समर झेल दुख भारी, किंतु माता अंतिम विजय होगी तुम्हारी। रण में कट मर कर जो भी हानि सहेंगे, 5 के 5 पांडव किंतु रहेंगे। कुरपति न जीत कर निकला अगर समर से, या वीर गति पाई मैंने पार्थ के कर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रीनी 5 पुत्रों की बनी रहोगी। और यदि काल का कोप पार्थ पे बीता, वो मरा दुर्योधन रण जीता, मैं फिर एक खेल जग को दिखलाऊंगा, जय को छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। पांडव यदि केवल 5 ग्राम लेकर सुख से रह सकते थे, तो विश्व शांति के लिए दुख कुछ और न क्या सह सकते थे। सुन कुटिल वचन दुर्योधन का, केशव ने क्यों ये कहा नहीं, हम तो आए थे शांति हेतु पर, तुम चाहो जो वही सही। तुम भड़काना चाहते अनल, धरती का भाग जलाने को, नरता के नव्य प्रसूनों को चुन चुन कर क्षार बनाने को। पर शांति सुंदरी के सुहाग पर आग नहीं धरने दूंगा, जब तक जीवित हूं तुम्हें बांधवों से युद्ध नहीं करने दूंगा। लो सुखी रहो सारे पांडव, फिर एक बार वन जाएंगे। इस बार मांगने को अपना वे स्वत्व न वापस आएंगे। धरती की शांति बचाने को आजीवन कष्ट सहेंगे वे, नूतन प्रकाश फैलाने को तप में मिलकर निरत रहेंगे वे। 100 लक्ष मानवों के सम्मुख 10-5 जनों का सुख क्या है। यदि शांति विश्व की बचती हो, वन में बसने में दुख क्या है। सच है कि पांडुनंदन वन में सम्राट नहीं कहलाएंगे, पर काल ग्रंथ में उससे भी वे कहीं श्रेष्ठ पद पाएंगे। होकर कृतज्ञ आने वाला युग मस्तक उन्हें झुकाएगा, नव धर्म विधायक की प्रशस्ति संसार युगों तक गाएगा। सीखेगा जग हम दलन युद्ध का कर सकते त्यागी होकर, मानव समाज का नयन मनुज कर सकता वैरागी होकर। पर नहीं विश्व का अहित नहीं होता क्या ऐसा कहने से। प्रतिकार अनेका हो सकता क्या उसे मौन हो सहने से। क्या वही धर्म है लौ जिसकी तो एक मनों में जलती है, या वो भी जो भावना सभी के भीतर छिपी मचलती है। सबकी पीड़ा के साथ व्यथा अपने मन की जो जोड़ सके,
मुड़ सके जहां तक समय उसे निर्दिष्ट दिशा में मोड़ सके। युग पुरुष वही सारे समाज का विहित धर्म गुरु होता है, सबके मन का जो अंधकार अपने प्रकाश से धोता है। गिरि का उदग्र गौरवाधार गिर जाए श्रृंग ज्यों महाकार, अथवा सूना कर आसमान ज्यों गिरे टूट रवि भासमान। कौरव दल का कर तेज हरण क्यों गिरे भीष्म आलोक वरण। कुरुकुल का दीपित ताज गिरा थक कर बूढ़ा जब बाज गिरा। भूल लुठित पितामह को विलोक छा गया समर में महाशोक। कुरुपति ही धैर्य न खोता था अर्जुन का मन भी रोता था। रोध होकर तेज नया दमका दूसरा सूर्य सिर पर चमका। कौरवी तेज दुर्जय उठा रण करने को राधे उठा। सबके रक्षक गुरु आर्य हुए सेना नायक आचार्य हुए। राधे किंतु जिनके कारण था अब तक किए मौन धारण, उनका शुभ आशीष पाने को अपना सद्धर्म निभाने को वह शरसैया की ओर चला। पग पग हो विनय विभोर चला। हे तात, आपका प्रोत्साहन जो नहीं पा सका वो लांछित जन, ये वही सामने आया है उपहार असू का लाया है। आज्ञा हो तो धनुष धरूं रण में चलकर कुछ काम करूं, देखूं कौन प्रलय उतरा जिससे डगमग हो रही तरह। कुरुपति को विजय दिलाऊं मैं या स्वयं वीर गति को पाऊं मैं। क्या तत्व विशेष बचा बेटा, आंसू ही शेष बचा। मैं रहा रोकता ही क्षण क्षण, पर हाय हटी ये दुर्योधन। अंकुश विवेक का सह न सका, मेरे कहने में रह न सका। क्रोधांत भ्रांत मद में विभोर ले ही आया संग्राम घोर। इसलिए पुत्र अब भी रुककर मन में सोचो, ये महासमर किस ओर तुम्हें ले जाएगा। हे पुरुष सिंह, अब और पंथ क्या शेष रहा। संकटापन जीवन समान है बीच सिंधु में महायान। इस पार शांति उस पार विजय, अब होगा क्या भला नया निश्चय। जय मिले बिना विश्राम नहीं, इस समय संधि का नाम नहीं। आशीष दीजिए विजय का रन, फिर देख सकूं ये भव्य चरण। जलयान सिंधु से तार सकूं, मैं सबको पार उतार सकूं। हे महाभाग कुछ दिन जीकर देखिए ये महासमर। मुझको भी प्रलय मचाना है, कुछ खेल नया दिखलाना है। इस दम मुख मोड़िए नहीं, मेरी हिम्मत को तोड़िए नहीं। करने दीजिए स्ववरत पालन, अपने कराल प्रतिभट से रण। अर्जुन का शीश उड़ाना है, कुरुपति का हृदय जुड़ाना है। करने को पिता अमर मुझको, बुला रहा है संघर मुझको। जा कहो वीर दुर्योधन से, कर दूर द्वेष विष को मन से। सब रथी व्यग्र बिल्लाते थे, कोलाहल रोक न पाते थे। सेना को यूं बेहाल देख, सामने उपस्थित काल देख। गरजे अधीर हो मधुसूदन, बोले पार्थ से निगूढ़ वचन। दे अचिर सैनिका भयदान, अर्जुन अर्जुन हो सावधान। तू नहीं जानता है ये क्या, करता न शत्रु पर करण दया। दाहक प्रचंड उसका बल है, ये मनुज नहीं कालानल है। अर्जुन विलंब पातक होगा, शैतिल्य प्राणघातक होगा। उठ जाग वीर मुड़ता छोड़, धर धनुष बाण अपना कठोर। तू नहीं जोश में आएगा तो आज ही समर चुक जाएगा। कल अस्त काल के पूर्व जयद्रथ को न मार यदि पाऊं मैं, सौगंध धर्म की मुझे आग में स्वयं कूद जल जाऊं मैं। पार्थ, पार्थ कहां छुपा है पार्थ? राधे गरजता था छन छन,
करता क्यों नहीं प्रकट होकर अपने कराल पृथ्वी पर से रण? क्या इन्हीं मूलियों से मेरी रणकला निपट रह जाएगी या किसी वीर पर भी अपना चमत्कार दिखलाएगी? हो छिपा कहीं भी पार सुने, अब हाथ समेटे लेता हूं। सबके सम्मुख दुई रथ रणकी मैं उसे चुनौती देता हूं। हिम्मत हो तो आगे बढ़े, क्यों से निकल सम्मुख आए, दे मुझे जन का लाभ, साहस हो तो खुद भी पाए। निशा बीती गगन का रूप दमका, निशा बीती गगन का रूप दमका, किनारे पर किसी का चीर चमका, क्षितिज के पास लाली छा रही है, अतल से कौन ऊपर आ रही है। ज्योति के आधार जय हो, चरम आलोक मेरा भी उदय हो। बहुत धुधुआ चुकी अब आग फूटे, किरण सारी लिपट कर आज छूटे। छुपे हो देवता अंगार जो भी, दबे हो प्राण में हुक्कार जो भी, उन्हें पूजित करो आकार दो है, मुझे मेरा ज्वलित सिंगार दो है। पवन का वेग दो, दुर्जय अनल दो, विकर्त नाच अपना तेज बल दो। मही का सूर होना चाहता हूँ, विवाह का तूर होना चाहता हूँ। समय को चाहता हूँ दास करना, अभय हो मृत्यु का उपहास करना। इतने में कुटिल नियति प्रेरित पड़ गए सामने धर्मराज। टूटा कृतांत सा कर्ण, कोख पर पड़े टूट जिस तरह बाज। लेकिन दोनों का विषम युद्ध क्षण भर भी नहीं ठहर पाया। सह सकी न गहरी चोट, युधिष्ठिर की मुनि कल्प मृदुल काया। महाराज, आप तो निकले कोमल अति। हाँ, भीरू नहीं कोमल कह के ही जान बचाए देता हूं। आगे की खातिर भी एक युक्ति सरल बताए देता हूं। है आप विप्र सेवीय धर्म, तरु तले कहीं निर्जय वन में, क्या काम साधुओं का कहिए इस महाघोर घातक रण में। मत कभी छात्रता के धोखे रण का पर्दा छेला करिए, जाइए, नहीं फिर कभी गरुण की झपटों से खेला करिए। क्या कहेगा ये शूरों का समाज, प्राण ही हरण करके क्यों नहीं हमारा मान दिया। आमरण ग्लानि सहने को ही पापी ने जीवन दान दिया। पुत्र, किस लिए विकट ये काल पुरुष धनु धरता है? मारना नहीं है तो फिर क्यों वीरों को घेर पकड़ता है? चल, पार्थ की नीति उसको होगी शैमान शरीर भंगुर शरीर, और मृषा की प्रीति जिसको होगी। इस 4 दिनों के जीवन को मैं कुछ नहीं समझता हूँ, करता हूँ सदा वही जिसको भीतर से सही समझता हूँ। प्रलाप ये बंद करो। अगर हिम्मत हो तो लो, करो समर। अगर बल हो तो अपना धनुष देखो। विधि ने जिस हेतु पार्थ हम दोनों का निर्माण किया, जिसके लिए प्रकृति के अनंत तत्व का हम दोनों ने पान किया, आ गया जन्म जन्मों का वो निर्धारित क्षण। आओ मिलकर विशिक भी ही पूजित हो, जय जयकार करें, मर्म छेदन से एक दूसरे का जीवन सत्कार करें। अरे सारथी पुत्र, किया तूने सत्य ही योग्य निश्चय, पर कौन रहेगा यहाँ, बात ये अभी बताए देता हूँ। धड़ पर से तेरा शीश मूड में अभी हटाए देता हूँ। शाबाश वीर अर्जुन, क्या खूब गहन सत्कार रहा, पर बुरा न मानो आन कर ये मुझ पर बेकार रहा। अब ये लो मेरा उपहार, यमलोक तुम्हें पहुंचाएगा, जीवन का सारा स्वाद इसी बार मिल जाएगा। अर्जुन, देखो किस तरह कर्ण सारी सेना पर टूट रहा, किस तरह पांडवों का पौरुष होकर असंख्य वह लूट रहा। देखो जिस तरफ उधर उसके ही बाण दिखाई पड़ते हैं, बस जिधर सुनो उसकी हुंकार सुनाई पड़ती है। इस पुरुष सिंह का समर देख मेरे तो हुए निहाल नैन, कुछ बुरा न मानो कहता हूँ मैं आज एक चिरगुण वचन। मैं कर्ण के साथ तुम्हारा बल भी खूब देखता आया हूँ, मन ही मन तुझसे बड़ा वीर पर उसे मानता आया हूँ।
अर्जुन, तुम भी अपने समस्त विक्रम बल का आह्वान करो। अर्जित असंख्य विद्याओं का हो सजग हृदय में ध्यान करो। जो भी हो तुम में तेज, चरम पर उसे खींच लाना होगा। तैयार रहो, कुछ चमत्कार तुमको भी दिखलाना होगा। सामने प्रकट हो प्रलय, और तुझे राह बनाऊंगा। जाना हो तेरे भीतर संघार मचाता जाऊंगा। धमकाता क्या है काल, हाँ तुझे मुट्ठी में बंद करूं, तुझे समाप्त कर दूं, निज को स्वतंत्र करूं। चल हयों को तेज करो, ले चलो उड़ाकर शीघ्र वहां गोविंद पार्थ के साथ डटे हो मिलकर सारे वीर। हाँ सत्य ही, सारे भुवन में विलक्षण बात मेरे ही लिए है। नीति का घात मेरे ही लिए है ठीक किस्मत फंसे जब, धरा ही कर्ण का सियंदन गरसे जब। सिवा राधे के पौरुष प्रबल से, निकाले कौन इसको बाहुबल से। खड़ा है देखता क्यों मौन भोले, शरासंधान बस अवसर यही है। घड़ी फिर और मिलने को नहीं है। विषिक को ही गले के पार कर दे, तुरंत शत्रु का संहार कर दे। विरोचित, किंतु क्या यह कर्म होगा? मलिन, इससे नहीं क्या धर्म होगा? वृता हठानता है, अभी तू धर्म को क्या जानता है। कहूँ जो पाल उसे धर्म है ये, हनन कर शत्रु का सत्कर्म है ये। क्रिया को छोड़ चिंतन में फंसेगा, उलट कर काल तुझको ही ग्रसेगा। नरोचित धर्म से कुछ काम तो लो, बहुत खेले जरा विश्राम तो लो। फंसे रथ चक्र को जब तक निकालूं, धनुष धारण करूं पर हंस संभालूं। रुको तब तक चलाना बाढ़, फिर तुम हरण कर ना सको प्राण फिर तुम। नहीं अर्जुन, शरण में मांगता हूं, समर्थित धर्म से रण मांगता हूं। प्रलापी, ओ उजागर धर्म वाले, बड़ी निष्ठा बड़े सत्कर्म वाले। मरा न्याय से अभिमन्यु जिस दिन, कहां पर सो रहा था धर्म उस दिन। हलाहल भीम को जिस दिन पड़ा था, कहां पर धर्म यह उस दिन ग्रहा था। सभा में द्रौपदी को खींच लाके, सुयोधन की उसे दासी बता के, सुआमा जाति को आदर दिया जो। बड़ा सत्कार तुम सब ने किया जो, नहीं कुछ और सत्कर्म ही है। उजागर शील भूषित धर्म ही है। जुए में हार धनधाम जिस दिन, हुए पांडव यति निष्काम जिस दिन। चले वनवास को तब धर्म था वह, शकुनियों का नहीं अब कर्म था वह। अवधि कर पूर्ण लेकिन जब फिरे वे, असल में धर्म से ही थे गिरे वे। बड़े पापी हुए जो ताज मांगा, किया अन्याय अपना राज्य मांगा। नहीं धर्मार्थ वे क्यों हारते हैं, अगी है शत्रु को क्यों मारते हैं। क्या हम ही धर्मार्थ दहते रहेंगे, सभी कुछ मौन हो सहते रहेंगे। कि देंगे धर्म को बल अन्य जन भी, तजेंगे क्रूरता चल अन्य जन भी। नदी क्या यातना इन कौरवों ने, किया क्या क्या न निर्घिन कौरवों ने। मगर तेरे लिए सब धर्म ही था, दुरित निज मित्र का सत्कर्म ही था। किए का जो उपस्थित फल हुआ है, ग्रसित अभिशाप से संभल हुआ है। चला है खोजने तू धर्म रण में, मृषा किल्पिश बताने अन्य जन में। शिथिल कर पार किंचित न मंतु, न धर्माधर्म पर भीरू बंतु। खड़ा कर वक्ष को शर्मार इसको, चढ़ा शायक तुरंत सहार इसको। अब देर ही क्या, सुशोभन कर्म में अब देर ही क्या। कृपा कुछ और दिखलाते नहीं क्यों, सुदर्शन ही उठाते हैं नहीं क्यों। कहा जो आपने सब कुछ सही है, मगर मुझे अपनी चिंता नहीं है। सुयोधन हेतु ही पछता रहा हूं, बिना विजय ही बनाए जा रहा हूं। पता है पूछना किसने किया क्या, जगत के धर्म को संबल दिया क्या। सुयोधन था खड़ा कल तक जहां पर, नहीं है आज क्या पांडव वहां पर। उन्होंने कौन सा अपधर्म छोड़ा, किए से कौन कुत्सित कर्म छोड़ा। गिनाऊं क्या, स्वयं आप जानते हैं, जगत गुरु हम आपको मानते हैं। शिखंडी को बनाकर ढाल अर्जुन, हुआ गांगे का जो काल अर्जुन। नहीं वो और कुछ सत्कर्म ही था, अरे कह दीजिए वो धर्म ही था। कथा अभिमन्यु की तो बोलते हैं, नहीं पर भेद ये क्यों खोलते हैं। कुटिल षड्यंत्र से रण से विरत कर, महाभट द्रोण को छल से निहत कर। पतन पर दूर पांडव जा चुके हैं, चतुर्गुण मोल बलि का पा चुके हैं। कहा अब भी क्या पुन तोलने को, उठा मस्तक गरज के बोलने को। वरता है पूछना था दोष किसका,
खुला पहले गरल का कोश किसका, जहर अब तो सभी का खुल रहा है, हलाहल से हलाहल खुल रहा है। अर्जुन! विजय दिलवाई ये केशव सुजन, शिथिल सचमुच नहीं कर पार्थ मन को, अभय हो भेदता जा अंग हरि का, दुविधा क्या प्राप्त जब संग हरि का। मैं ही ले सौंपता हूं आप रथ में, गगन में खोजता हूं अनपथ में, भले ही लील ले इस काट को तू, नहीं पा सकती पुरुष विप्रोट को तू। आलोक सिहंदन आन पहुंचा, हमारे पुण्य का क्षण आन पहुंचा। विवाह सूर्य की जयगान गाओ, मिलाओ तार किरणों के मिलाओ, प्रभाव मंडल भरो चनकार बोलो, जगत की ज्योतियां निस्तार खोलो, तपस्या रोचि भूषित ला रहा हूं, चढ़ा मैं रश्मि रथ पे आ रहा हूं। केशव, बड़ा था त्रास मुझको, नहीं था कभी ये विश्वास मुझको कि अर्जुन भी ये विपदा हर सकेगा, किसी दिन कर्ण रण में मर सकेगा। बलि योद्धा बड़ा विकराल था वो, हरे कैसे भयानक काल था वो, मुसल विष में भुजे थे बाण क्या थे, शिला निर्मिग ही थी प्राण क्या थे। न भूले आप केवल जीत को ले, नहीं पुरुषार्थ केवल जीत में है, विभा का सार शील पुनीत में है। विजय क्या जाने बस्ती कहाँ है, विभा उसकी अजय हस्ती कहाँ है। भरी वो जीत के हुंकार में है, छिपी अथवा लहू के धार में है। हुआ जाने नहीं क्या आज रण में, मिला किसको विजय का ताज रण में। किया क्या प्राप्त हम सब ने दिया क्या, चुकाया मोल क्या सौदा लिया क्या। समस्याशील की सचमुच गहन है, समझ पाता नहीं कुछ कलांत मन है। न हो निश्चिंत कुछ अवधानता है, जिसे तजता उसी को मानता है। मगर जो हो मनुष्य वृष्ट था वह, धनुर्धर ही नहीं धर्मिष्ठ था वह। तपस्वी सत्यवादी था, बड़ा ब्राह्मण्य था मन से यति था। हृदय का निष्कपट पावन क्रिया का, दलित तारक समुद्र धारक त्रिया का। बड़ा बेजोड़ दानी था सदैव था, युधिष्ठिर कर्ण का अद्भुत हृदय था। किया किसका नहीं कल्याण उसने, दिया क्या क्या न छिपकर दान उसने। जगत के हेतु ही सर्वस्व खोकर, मरा वो आज रण में निस्व होकर। उगी थी ज्योति जग को तारने को, न जन्मा था पुरुष वह हारने को। मगर सब कुछ लुटाकर दान के हित, सुयश के हेतु नर कल्याण के हित। दया कर शत्रु को भी त्राण देकर, खुशी से मित्रता पर प्राण देकर। गया है कर्ण भू को धीन करके, मनुज कुल को बहुत बलहीन करके। युधिष्ठिर भूलिए विकराल था वह, विपक्षी था हमारा काल था वह। आह वो शील में कैसा विनत था, दया में धर्म में कैसा निरत था। समझकर द्रोण मन में भक्ति भरिए, पितामह के तरह सम्मान करिए। मनुजता का नया नेता उठा है, जगत से ज्योति का जेता उठा है।